الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاةً وسلامًا عليك يا رسول الله سرکار دو عالم کے رخ کی جس کو بھی زیارت ہوتی ہے سرکار دو عالم کے رخ کی جس کو بھی زیارت ہوتی ہے صدقے میں رسول اکرم کے جنت کی بشارت ہوتی ہے معراج کی شب میں آقا کی یہ شان عطائی ہے دیکھو معراج کی شب میں آقا کی یہ شان عطائی ہے دیکھو دیدار نبی میں موسیٰ کو اللہ کی رؤیت ہوتی ہے دیدار نبی میں موسیٰ کو اللہ کی رؤیت ہوتی ہے آئیے ایک مرتبہ بآواز بلند حدیث درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ حسب الحکم وضو سیدی مرشدی و مولائی حضرت سید شاہ غلام افضل بیابانی صاحب قبلہ دامن برکاتہم العالیہ المعروف خسرو پاشا صاحب قبلہ مدد اللہ العالی سجادہ نشین بارگاہ حضور محبوب محبوب سبحانی اختر اخلاق عرفانی حضرت سید شاہ افضل بیابانی رحمت اللہ علیہ آپ حضرات کی خدمت میں کچھ لمحوں کے لیے کھڑا ہوں چند ضروری باتیں کرنی ہیں اور اس کے بعد اختصار کے ساتھ ہی اپنی بات کو تمام کروں گا انشاءاللہ العزیز جیسا کہ بارہا ناظم محفل کی جانب سے اعلان ہوا کہ کچھ ہی لمحوں میں حضور سجادہ نشین صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ کی تشریف آوری ہونے والی قبل اس کے بات کو آگے بڑھاؤں اس دیاد فیضان کی غرض سے یہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم یہاں اپنے آپ کو مؤدب بنائے رکھیں باادب ہو جائیں بالخصوص باہر بیٹھنے والی میری ماں بہنوں سے بھی میری گزارش ہے کہ آداب کو ملحوظ خاطر رکھیں اپنے بچوں کو خاموش بٹھائیں اپنے قریب رکھیں تاکہ کہیں بے ادبی نہ ہونے پائے جس کسی کے پاس بچے ہوں وہ اپنے بچوں کو بخوبی سنبھالیں توجہ دے بچوں پر اور ان کو خاموش بٹھائیں اور سماع خانے کے اندر بھی بیٹھنے والے تمام اصحاب اور افراد سے خواہش ہے کہ وہ آداب کو ملحوظ رکھا کریں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا دور دراز سے آنا ایک معمولی سے غلطی اور گستاخی کی بنیاد پر رائے گاہ ہو جائے یہاں جو کچھ ملتا ہے آداب کی بنیاد پر ملتا ہے ہم نے اگر آداب کو چھوڑ دیا تو یوں سمجھو کہ ہم نے کچھ پایا نہیں یہ ایک گزارش کرتا ہوا اپنی بات کو آگے بڑھاؤں کہ خطبہ مسنونہ میں جس آیت مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کنتم خیر امت تم بہترین امت ہو اخرجت للناس جو لوگوں کے لیے نکالی گئی اور یہ قوم کرتی کیا ہے تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر یہ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتی ہیں اور برائی سے روکتی ہیں سب سے پہلی بات وہ یہ کہ اس آیت مبارکہ کی ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ امت بہترین امت ہے اس سے قبل بھی کئی قومیں کئی امتیں آئی آدم علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والی قوم آئی امت آدمی کہلائی موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والی امت آئی امت موسوی کہلائی عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والی امت آئی امت عیسوی کہلائی ابراہیم علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والی قوم اور ملت آئی امت ابراہیمی کہلائی امت اسماعیلی آئی امت یعقوبی آئی الغرض
कमोबेश 1,24,000 अंबियाए कराम की उम्मतें इस आलम रंगोबू में आई। अगर किसी उम्मत के लिए नहीं फरमाया गया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के लिए नहीं कहा गया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के लिए नहीं कहा गया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत के लिए नहीं कहा गया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, उम्मत मुहम्मदिया को किसी काम के कहने की बारी आई, रब ताला की शान और रहमत पर कुर्बान जाए, उम्मत मुहम्मदिया को मुखातिब किया तो कहा कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। उलमाए किराम ने इरशाद फरमाया कि सुनो, और उम्मतों को यह खिताब नहीं मिला कि तुम बेहतर हो, उम्मत मुहम्मदिया को खिताब मिला कि तुम बेहतर हो। इसकी वजह यह है कि ऐ उम्मत मुहम्मदिया, अपनी शान अपनी अजमत पर कुर्बान हो जा, वो इसलिए कि तुझे मुस्तफ़ा जाने रहमत की उम्मत में पैदा होने की सआदत मिली है। उम्मत मुस्तफ़ा को मुस्तफ़ा खैरुल बशर की उम्मत में पैदा होने की सआदत मिली। खैरुल बशर में होने की बुनियाद पर उम्मत खैरुल बशर को खैर उम्मत के लकब से नवाजा गया। जब ये शान उम्मत मोहम्मदिया को समझा दी गई कि तुम कोई मामूली कौम नहीं हो, तुम कोई मामूली उम्मत नहीं हो, तुम्हारा मकसद आना और गुजर जाना नहीं है, तुम्हारा मकसद सिर्फ आकर तारीख में अपना नाम इंदराज करना नहीं है, अरे तुम बड़ी शान और अजमत वाले हो, तुम मुस्तफ़ा की उम्मत में पैदा होने वाले हो, रसूल पाक अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी और उल्फत रखने वाले हो, जब इतनी बड़ी शान तुम्हें मिल गई तो अब आओ तुम्हें एक काम करना है, अब वो काम को तुम्हें अंजाम देना। क्या शान क्या अंदाज है कुर्बान जाए रब ताला के फरमाने का। पहले एक शान बता दी उम्मत को कि तुम कौन सी शान रखते हो, उसके बाद काम बताया ताकि काम करने में इन्हमाक, काम करने में दिलचस्पी पैदा हो जाए। क्या कहा? तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए बनाई गई है, लोगों की तालीम लोगों की तरबियत के लिए बनाई गई है। और इस कौम का काम क्या है? तअमुरूना बिलमारूफ वतनहौना अनिल मुनकर, अच्छी बातों की तालीम देना, बुरे बातों से रोकना, इस उम्मत का फरीदा। और हाज़रीन किराम, ये फरीदा न सिर्फ उलमाए किराम का है, ये फरीदा न सिर्फ उदबा और शुअरा का है, ये फरीदा न सिर्फ मजहबी रहनुमाओं का है, बल्कि इस हुक्म में हर वो फर्द शामिल है जो उम्मत मुहम्मदिया के होने पर फख्र करता है। अगर हम चाहते हैं कि हम उम्मत मुहम्मदिया में हैं, बड़ी शान समझते हैं, तो फिर हमारा फरीदा है, हर एक फर्द का फरीदा है कि अच्छी बातों की तालीम दे और बुरी बातों से रुकता रहे। हाज़रीन किराम, दौरे हाजिर में भी कई ऐसे उन्वान हैं और कई एक ऐसी बातें हैं कि जिनसे कौम को हमारी रोकने की ज़रूरत है, और कौम को कई एक ऐसी बातें हैं जिनकी तालीम देने की हमें हाजत और ज़रूरत है। याद रखें कि काम शय एक ही होती है, चीज़ एक ही होती है, मगर उसके इस्तेमाल और उसके फ़ायदे उठाने पर अलग अलग अहकाम नाजिल हुआ करते हैं, अलग अलग उसके मदारिज हुआ करते हैं। उलमाए किराम ने मिसाल देकर इरशाद फरमाया कि घर की तामीर करो तो घर की तामीर में रोशनदानी लगाया करो। अब रोशनदानी तो सब लगाते हैं, मगर फरमाया कि रोशनदानी लगाते वक्त ये नीयत रखो कि रोशनदानी तो सब लगाते हैं और सबके लगाने का मकसद ये होता है कि इस रोशनदानी से हमारे घर रोशनी आए, मकसद है कि रोशनी आए, नीयत भी यही रखेंगे तो होगा ये कि घर तामीर होगा, रोशनदानी लगाई जाएगी, रोशनी तो आ जाएगी। उलमाए किराम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, घर बनाने वालों, रोशनदानी लगाओ ज़रूर, इसे रोशनी तो ज़रूर आएगी, मगर नीयत रोशनी आने की ना रखो, बल्कि अगर नीयत ये रखी जाए कि रोशनदानी लगाऊंगा ताकि इसके ज़रिए मेरे कानों में अजान की आवाज़ आ जाए, ताकि इसके ज़रिए मेरे कानों में जिहाद पर जाने की आवाज़ आ जाए, तो अगर ये नीयत रखकर अगर रोशनदानी लगाई जाएगी तो रोशनी तो खुद ब खुद आ ही जाएगी, मगर इस नीयत की बुनियाद पर सवाब के हकदार भी बन जाओगे। काम एक ही होता है, मगर नज़रिया और फिक्र अगर दुरुस्त हो तो फिर उससे सवाब का हुसूल भी होता है। मैं ये नहीं कहता कि किसी शय का इस्तेमाल रोक दिया जाए, बल्कि पैगाम देना यह मकसद है कि अशिया को इस्तेमाल करें, चाहे वो जदीद टेक्नोलॉजी ही क्यों ना हो, जदीद अशिया ही क्यों ना हो, मगर इस फिक्र और इस नज़रिए के साथ इस्तेमाल करें कि हमारा दुनियावी फ़ायदा भी हो जाए और उखरवी नजात का ज़रिया और सामान भी बन जाए। तमहीद में वक्त गुजारे बगैर अपने मकसद पर आता हुआ खुले लफ्ज़ों में अर्ज़ करूँ कि आज के दौर की एक अहम ज़रूरत जिसको हम जदीद टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर मोबाइल फ़ोन या फिर इंटरनेट के नाम से याद करते हैं, जानते हैं, मानता हूं कि ये बहुत बड़ी अहम ज़रूरत बन चुकी है,
मोबाइल फ़ोन हम कहीं पर भी हों, हम अपने अफराद से, हम अपने मुतालिकीन से जुड़ जाते हैं, उनसे राबता कर लेते हैं कि कहाँ पर हैं, किस हालत में हैं, क्या हाल चाल है, हम बखूबी वाकिफ हो जाते हैं। मगर याद रखें, जहाँ मोबाइल फ़ोन से फ़ायदे हासिल होते हैं, वहीं पर कई एक ऐसी हरकत है जिसकी वजह से हम गुमराही का शिकार भी हो सकते हैं। गैर ज़रूरी किसी से बातचीत हो, या फिर आजकल नए आने वाले मोबाइल्स में होने वाले कैमरे की ज़रूरत और उसका फ़ायदा, हम कहीं पर भी गए और हमने उस कैमरे का इस्तेमाल किया और कहीं पर किसी की फ़ोटो ले ली और कहीं पर किसी की रिकॉर्डिंग कर ली। याद रखें, ज़रूर इससे आपको फ़ायदा उठाना, मगर इसका मकसद ये नहीं कि कहीं आपके भोले बने के अंदाज में उठाए जाने वाले फ़ायदे का कोई और अपने ज़हन व फ़िक्र से गलत इस्तेमाल कर ले। खुले लफ्ज़ों में अर्ज़ करूँ कि हम मिसाल के तौर पर हर माह बज़्म शाज़ल बियाबानी क़ादी पीर शरीफ़ के ज़ेरे तमाम इस मजलिस में तशरीफ़ लाया करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हर एक के पास ये नेमत मौजूद है कि जिसे आज की दुनिया में मोबाइल फ़ोन कहा जाता है, और ये देखा जाता है कि यहाँ पर उस फ़ोनों से कभी तो फ़ोटो लिए जाते हैं, कभी तो रिकॉर्डिंग की जाती है। हाज़रीन कराम, एक बात अदब के लिहाज से अर्ज़ करूँ कि अगर हम हुज़ूर सज्जादा नशीन साहब क़िबला के अगर फ़ोटो कैप्चर करते हैं, तो ये बात ज़हन नशीन रहें कि फिर जब वो फ़ोटो उस फ़ोन में आ जाए तो हम फिर उस फ़ोन को लिल्ला अपने पैरों के पास रहने वाले जेबों में इस्तेमाल ना करें। अगर हम अपने पीर की आदाब को महूज रखना चाहते हैं, उनकी खिदमत और उनकी उल्फत और मोहब्बत को दिल में बसाते हूँ, तो ये हमारा अहम फरीज़ा है कि जब फ़ोन में फ़ोटो आ जाए, अगर हमने जिसे अपना पीर माना है, अपना रहबर माना है, अपना सब कुछ माना है, अपने आप को जिनके हाथों पर बेच दिया है, उनकी फ़ोन को अगर कैप्चर करें, तो याद रखें लिल्ला अपने उस फ़ोन को फिर पैरों के करीब रहने वाले जेब में इस्तेमाल ना करें। अगर ऊपर रख सकते हो तो तब फ़ोटो लें, वगरना फ़ोटो लेने के बाद फ़ोटोग्राफी के ज़रिए से या फिर फ़ोटोशॉप के ज़रिए से उस फ़ोटो को अपने घर की जीनत बनाएं, ना कि फ़ोन में रख कर बेअदबी और गुस्ताखी के मुर्तकिब बने। ये एक अहम ज़रूरत है। देखा जाता है कि हर कोई अपने फ़ोन के ज़रिए बुज़ुर्गों की तस्वीर, मज़ारात शरीफा की तस्वीर लेने पर सबकत करते हैं। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कितने ऐसे असहाब हैं जो इन ले जाने वाले फ़ोटो का एहतराम भी करते हों। हमने अगर एहतराम नहीं करना, हमें इतनी ताकत नहीं कि एहतराम नहीं कर सकते, तो फिर फ़ोटो लें मगर फौरी अपने घर जाने के बाद उसको इंटरनेट या फिर कंप्यूटर पर डाल लें, या फिर किसी फोटोग्राफर के पास जाकर उसकी फ़ोटो बनवा लें और अपने घर की जीनत बनाएं, ऊंचे मुकाम पर रखें, ताकि रोज़ाना हमको अपने पीर का दीदार नसीब हो जाए। और एक अहम ज़रूरत, एक अहम नुक्ता ये बयान करना है कि क्या रिकॉर्डिंग की जाती है। हाज़रीन कराम, याद रखें, बज़्मे शाह बारगाह हुज़ूर महबूब महबूब सुभानी हुज़ूर सैयद शाह अफ़ज़ल बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ान ही से और हुज़ूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला की ज़ेर सरपरस्ती वज़ेर हिमायत इस बारगाह से मुतालिका दो वेबसाइट आप इंटरनेट पर तलाश कर सकते हैं, एक shahafzalbiyabani.org और एक ziabiyabani.com। अगर आप ये गड़ब रखते हों कि हुज़ूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला के खिताबात और मवाइज़ सुनें, घर वालों को सुनाएं, तो आपको अब जहमत करने की ज़रूरत नहीं है कि अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करें। आपको इतना करना है कि अपने घर में होने वाले इंटरनेट पर यह वेब एड्रेस को टाइप करना है, afzalbiyabani.org या फिर ziabiyabani.com। आपने जो यहाँ सुना है, चाहे वो हुजूर मुजाहिद मिल्लत हज़रतुल्लामा मौलाना शाह मोहम्मद मुजाहिद खान बियाबानी रिफ़ाउल क़ादिर साहब क़िबला के खिताबात हों या फिर हुजूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला के मवाइज़ हों, आप इंटरनेट के ज़रिए से इन खिताबात और मवाइज़ात को समाअत फरमा सकते हैं, बावजूद उसके अपने फ़ोनों में रिकॉर्ड करना। याद रखें, ये जो वेबसाइट्स की जो टीमें हैं, ये टीमों की बड़ी जिम्मेदारी हुआ करती है। इंटरनेट पर ये खिताबत और मवाइज़ ऐसे ही डाउनलोड और अपलोड नहीं कर दिए जाते, बल्कि पूरी जिम्मेदारी और एहसास के साथ इसको सुना जाता है। जगह ब जगह तहरीफ करनी हो तो तहरीफ की जाती है, और जो अहम बात हो उसके मकसद को पेश नज़र रख कर एक क्लिप तैयार की जाती है, तब जाकर कौम के मफाद और उनके हुसूल फ़ायदे के लिए उसको अपलोड किया जाता है। आपने अपने फ़ोन में रिकॉर्ड कर लिया तो क्या होगा, कई ऐसे मौके होंगे कि जिनका औरों के सामने हमको उसको बताना बड़ा नामुनासिब होगा। हाज़रीन कराम, हुज़ूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला हज़रतुल अल्लामा मौलाना सैयद शाह ग़ुलाम अफ़ज़ल बियाबानी साहब क़िबला दामत बरकातुहुम अलिया
हुजूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला की तशरीफ़ आवरी हो चुकी है। हज़रत क़िबला का इस्तक़बाल नारों की गूंज में करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अल्हम्दुलिल्लाह, हुजूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला की तशरीफ़ आवरी हो चुकी है। ज़्यादा देर में आपके दरमियान आए नहीं रहूँगा, बस यही चंद गुजारिशात है जो आप हजरात की गुशे गुजार करनी और अपनी बात को तमाम करूँगा। हाज़रीन कराम, ये हमारा फरीदा है कि हम अच्छी बातों की तालीम दें और बुरी बातों से कौम को रोकें। और बुरी बातों की जहाँ तक बात है तो हमको हर मामले में एहतियात बरतना है, चाहे वो मोबाइल फ़ोन का इंतज़ाम हो या फिर इंटरनेट का इस्तेमाल। मैंने अर्ज़ किया कि आप हजरात ही की खिदमत में इंटरनेट के दो दो वेबसाइट्स के जरिए से शाफ़दल बियाबानी .org या फिर ज़िया बियाबानी .com के ज़रिए से आपकी खिदमत में हुजूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला के मवाइज़ात को पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। अपने फ़ोनों में रिकॉर्डिंग करते हुए और गैर ज़रूरी बातों और गैर ज़रूरी लोगों के पास पहुँचा कर बिला वजह के किसी इशू को बनने में मुआविन किसी इशू के बनने के सबब ना बन जा। हाज़रीन कराम, एक और अहम ज़रूरत है और आखिरी बात अर्ज़ करता हूँ, उसके बाद बात तमाम करूँगा। वो अहम ज़रूरत ये कि कोई भी बात हमको किसी के पास तक पहुँचानी हो तो उसका हक ये है कि हम पूरी बात पहुँचाएँ। थोड़ी बात पहुँचाकर, थोड़ी बात लेकर लोगों को बताएं और पूरी बात रोक दें, ये खयानत होगी। इसलिए कि खिताब हो या फिर तकरीर हो या फिर मवाइद हसना, इनका ताल्लुक इब्तिदा से लेकर आखिर तक जुड़ा रहता है। दरमियान में से कोई एक बात का ले लेना या आखिर बात का जमा कर लेना और उतने ही हिस्से को पहुंचा देना, यह खयानत होती है। इसलिए कि जब तक मकसद से वो बात नहीं जुड़ती, वो बात समझ में नहीं आती। इसी बातों को पेश नज़र रखते हुए इन वेबसाइट्स की टीमों को मुकर्रर किया गया है जो आप हजरात के हद तक पास तक इंटरनेट के ज़रिए मवाइद हसना को हुज़ूर सज्जाद नशीन साहब क़िबला के पहुँचाते ही पूरी जिम्मेदारी के साथ काम हुआ करता है। तो गुजारिश ये है कि मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ज़रूर करें, मगर ऐसा जिससे सिर्फ फ़ायदा हो। क्लिप ले लें और फिर किसी शख्सियत को बदनाम करने या फिर उनकी शख्सियत पर कीचड़ उछालने की जैसी नामंजूम और नामुनासिब हरकत ना करें। जैसा कि आप हज़रात देख सकते हैं, इंटरनेट पर आज के दौर की एक अजीम अबतरी शख्सियत मुजद्दीद दौरा डॉक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब के मुताबिक, इंटरनेट पर आप जब इंटरनेट को खोलेंगे और एक्सपोस्ट ऑफ डॉक्टर ताहिरुल कादरी उस पर टाइप करेंगे तो ऐसे नामुनासिब क्लिप्स आपको दिखाई देंगे जो हुजूर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के हर किसी मुतालिक नहीं हुआ सकते। केक काटना हो या फिर कोई और मुतालिक बात हो या फिर किसी और किताब का हवाला हो, हाज़रीन कराम, इसका मिनहाजुल कुरान से कोई ताल्लुक नहीं होता, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब से कोई ताल्लुक नहीं होता। ये हमारे ही भोले सुनियों की हरकत होती है कि एक बीच की बात ली और इंटरनेट पर बड़ी शान से डाल दी कि हमने सुनियत का काम किया है। इसका इस भोले सुनियत का कोई और नाजायज फायदा उठाता है और उसी क्लिप को लेकर शख्सियात के ऊपर एक कीचड़ उछालता है, उनकी शख्सियात को मुतासिर करता है। वो चाहे डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की शख्सियत क्यों ना हो, वो चाहे हुजूर आला हजरत शाह अहमद रज़ा खान साहब क़िबला की शख्सियत क्यों ना हो, वो चाहे हुजूर शेखुल इस्लाम हाफिज़े कुरान मुहाफिज़े उलूम फुरकान शाह मोहम्मद अनवारुल्लाह खान फारूक रहमतुल्लाह की शख्सियत करीमा क्यों ना हो, चाहे फिर कोई मुअज़्ज़म शख्सियत क्यों ना हो। हाज़रीन किराम, हम ही होते हैं जो नामुनासिब तौर पर भोलेपने के में आकर उन क्लिप को अपने पास डाल देते हैं और शातिर दिमाग लोग नाजायज तौर पर उसका फायदा उठाते हैं। नतीजा क्या होता है? हमारे बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी की जाती है। अगर अकीदत हो तो अकीदत अपने घर में रखें, अपने दिल में रखें, अपने दोस्त अहबाब जिनको आप काबिल समझते हैं उन तक पहुँचाएं। अकीदत को अगर बेलगाम कर देंगे तो होगा यही कि हम खुद हमारे बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी के जरिया और सबब बन जाएंगे। कई एक ऐसे क्लिप आप देख सकते हैं इंटरनेट के जरिए से जो हुजूर गुस्ल वरा की शान में गुस्ताखी की जा रही है और क्लिप लेकर गुस्ताखी की जाती है। मदीने पाक की शान में गुस्ताखी की जाती है, क्लिप लेकर गुस्ताखी की जाती है। ख्वाजे अजमेर हुजूर ख्वाजे गरीब नवाज की शान में गुस्ताखी की जाती है, क्लिप देख कर ही तो गुस्ताखी की जाती है। और हाज़रीन कराम, हमको इन मामलात में एहतियात बरतना है। हमने अगर उनके मवाद दिया नहीं तो इनकी इनमें इतनी हिम्मत नहीं कि गुस्ताखी कर सके। हमको एहतियात बरतना है, तब जाकर हम अपने बुजुर्गों की शान में होने वाली गुस्ताखियों पर रोकथाम कर सकते हैं।
अपने पास इंटरनेट का इस्तेमाल ज़रूर करें और फिर आपके बारगाह से जो वेबसाइट्स मुतल्लिका हों उन्हीं से रब्ता करें। बुजुर्गों की शान में अगर हमारे सिलसिले की अगर मालूमात हासिल करनी हो तो ज़रूर वेबसाइट पर एड्रेस दिया जा रहा है shafzalbiyabani.org व ziyabiyabani.com, इसको कैच करें और इसको इंटरनेट के ज़रिए से देखें और आपको इसमें इंशाअल्लाह अज़ीज़ तमाम तफ़सीलात मुहैया की जाएंगी। खिताबात मिलेंगे, मवाइज़ात मिलेंगे, घर वालों को सुनाएं, दोस्त अहबाब को सुनाएं और फिर पूरी आज़ादी के साथ आप उन वेबसाइट के ज़रिए से उन क्लिपों को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि पूरी जिम्मेदारी के साथ ये टीमें काम करती हैं और मुनासिब बातें और मुनासिब मनाजिर ही उसमें इदराज किए जाते हैं। अगर आप अपने पास उसका रिकॉर्ड रखना चाहते हों, अगर दोस्त अहबाब को बताना चाहते हों तो फिर उन वेबसाइट के ज़रिए से डाउनलोड करें, डाउनलोड की सहूलत उसमें रखी गई है और फिर पूरी आज़ादी के साथ अपने दोस्त अहबाब को, अपने मुतालिकीन को, अपने घर वालों को, रिश्तेदारों को वो क्लिप्स बताएं ताकि हमारे सिलसिले और बिलखसूस हमारे बुजुर्गों की शख्सियात से कौम मुतारिफ हो जाए। यही एक पैगाम देता हूँ, अपनी बात को रुकते हुए दुआ करता हूँ मौला ताला जो कुछ कहा गया सुना गया उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत दिल में पैदा फरमा, बुजुर्गों की मोहब्बत और अदब करने की तौफीक अता फरमा। बिहुरमत सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।